single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आदित्य क्लासेस। आज हम इस वीडियो में फिर से अलजेब्रा के कुछ और टाइप्स पर डिस्कस करेंगे। तो आज का अलजेब्रा में जो टाइप है वो है कि हम अलजेब्रा में किसी वैल्यू को पुट करके कैसे उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि आपको दिया गया है x प्लस वाई प्लस जेड इजक्वल टू 0, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर डिवाइड में वाई जेड प्लस जेड एक्स प्लस एक्स वाई पूछा गया है। तो आप इसमें किस तरह से क्या वैल्यू पुट करिएगा कि ये आसानी से तुरंत बन जाए। तो आज हम यही बताने वाले हैं और इस पर बहुत सारे क्वेश्चन भी सॉल्व करवाऊंगा, तो आप इसे ध्यान से देखें। जैसे कि x प्लस वाई प्लस जेड है दिया हुआ 0 के बराबर, इतना पूछा गया है। आप इसमें मानने का तो कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन क्या मानना है कि यहाँ पर एकदम परफेक्ट बैठ जाए और टाइम भी कम लगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर सबसे पहले आप प्रयास करिएगा कि किसी संख्या को 0 मानने का, पुट 0। सबसे पहले किसी को x को या y को या z को किसी को 0 मानने का सबसे पहले प्रयास करेंगे कि 0 मानने का। लेकिन 0 मानेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि अगर 0 मानेंगे तो इन्फिनिटिव तो नहीं जा रहा है इक्वेशन। इन्फिनिटिव का मतलब कि 1/, अगर x है और यहाँ पर x प्लस वाई बराबर 0 दिया हुआ है, अगर हम x को 0 मान लेंगे तो यहाँ पर x प्लस 1/y पूछेगा। तो x को अगर 0 मान लेंगे तो यहाँ पर 1/0 हो जाएगा। तो ये संभव नहीं है। 1/0 होता है? नहीं होता है। तो ये संभव नहीं है। तो ये ध्यान देना है कि इस तरह से वैल्यू पुट किया जाए कि यहाँ पर इन्फिनिटिव का केस नहीं हो। तो इन्फिनिटिव का केस नहीं हो। दूसरे नंबर पर हम प्रयास करेंगे कि अगर 0 नहीं हो रहा है वैल्यू, तो हम x बाई जेड में से किसी एक को 1 पुट करके देखेंगे। पहला में क्या करना है, 0 पुट करके देखना है, लेकिन इक्वेशन सही बैठ रहा है तो ही 0 पुट करना है, नहीं तो नहीं करना है। उसके बाद हमको चेक करना है 1 करके, तो 1 करके तो आसानी से हो जाएगा। उसके बाद 1 पर भी नहीं हो रहा है तो क्या करिएगा, 2, 0, 1, 2 पर जनरली सारे क्वेश्चन हो जाते हैं। कुछ ही होते हैं जो कि उसमें फ्रैक्शन में पुट करना पड़ता है, 5/4 या 3/2, इस तरह से कुछ पुट करना रहता है। लेकिन जनरली क्वेश्चन 0, 1, 2 पर बन जाते हैं। तो आज हम इसी कंसेप्ट को इसमें समझेंगे। तो z को इसमें अगर 0 पुट करते हैं, इसमें अगर पुट z बराबर 0 करते हैं तो यहाँ इक्वेशन क्या बचता है, x प्लस वाई बराबर 0 बचता है, क्योंकि z तो 0 हो गया। तो यहाँ पर भी z खत्म हो जाएगा क्योंकि 0 है z। तो यहाँ पर क्या बच गया, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर डिवाइड में यहाँ z 0 है तो बच गया x और y, यही बचा है इक्वेशन में। अब देखिए यहाँ पर अब क्या पुट करेंगे, 1 पुट करने का कोशिश करेंगे। तो x बराबर अगर 1 पुट करते हैं, क्योंकि 0 तो पुट नहीं कर सकते हैं क्योंकि इन्फिनिटिव का केस हो जाएगा। अगर हम 1 पुट करते हैं और x का 1 पुट करेंगे तो y कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा स्वतः, क्योंकि x अगर 1 पुट हो गया तो y इधर जाएगा तो y बराबर -1 हो गया। तो यहाँ पर x का वैल्यू 1 है तो 1 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। -1 का स्क्वायर भी 1 हो जाएगा और 1 इंटू -1 कितना हो जाएगा, -1। तो यहाँ 1 + 1 2 और डिवाइड में -1, तो इस सवाल का उत्तर -2 हो जाएगा। तो आप इस तरह से आसानी से कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। उसी तरह का है। इसमें दिया हुआ a + b + c बराबर 0 और a² + b² + c² डिवाइड में a² - bc का पूछा गया है। तो इसमें भी वही रूल को अपनाएंगे। इसमें क्या करेंगे, इसमें भी पुट c बराबर 0 करके देखेंगे। तो यहाँ पर हो जा रहा है, कोई इन्फिनिटिव का केस नहीं आ रहा है। तो यहाँ a² और + b² हो जाएगा और c तो 0 हो गया
और यहाँ पर भी सी 0 हो गया तो बटा ए स्क्वायर बचा। यहाँ पर क्या हो गया वैल्यू, ए प्लस बी बच गया बराबर 0। अब क्या करेंगे, ए और बी में से किसी को हम एक वो ए पुट कर सकते हैं 1, तो ए बराबर अगर 1 पुट करते हैं तो बी बराबर कितना हो जाएगा, -1 स्वतः हो जाएगा। तो ए बराबर 1 करिएगा तो 1 का स्क्वायर 1 होगा, -1 का स्क्वायर भी 1 ही हो जाएगा। और ए बराबर कितना है, 1 है, तो ये 1 हो गया, 1/1 और बाई ये 2/1 हो जाएगा, यानी कि 2 इस सवाल का उत्तर हो जाएगा। कितना आसानी से सॉल्व हो जा रहा है। तो आप इन बातों का ध्यान रखें कि किसी में इन्फिनिटिव ना हो और 0 1 पुट करके आप किसी क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। इसी में और क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपका डाउट क्लियर होते जाए। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा भी उसी तरह का क्वेश्चन है लेकिन इसमें कुछ डिफरेंट है। अब क्या डिफरेंट है वो तो बताने के बाद ही पता चलेगा। a प्लस बी प्लस सी बराबर 0 दिया हुआ है और क्वेश्चन इस प्रकार से है कि 1/a प्लस बी इंटू बी प्लस सी इस तरह से पूछा गया है। तो यहाँ पर अगर c को वैल्यू 0 करते हैं, पुट c बराबर 0, तो आप क्या देख रहे हैं कि a प्लस बी बराबर क्या हो जा रहा है, 0 हो जा रहा है। अगर a पुट करते हैं, पुट a बराबर 0, तो b प्लस सी बराबर 0 हो जा रहा है। अगर पुट b बराबर 0 करते हैं तो a प्लस सी बराबर 0 हो रहा है। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि अगर c बराबर भी 0 पुट करते हैं तो a प्लस बी बराबर 0 हो जा रहा है, a बराबर 0 पुट करते हैं तो b प्लस सी बराबर 0 हो जा रहा है, b बराबर 0 पुट करते हैं तो a प्लस सी बराबर 0 हो जा रहा है। जो कि यहाँ पर देख रहे हैं क्वेश्चन में a प्लस बी दिया हुआ है, b प्लस सी भी दिया हुआ है और a प्लस सी तीनों का यूज हुआ है, तो a प्लस बी 0 हो जाएगा जो कि 1/0 संभव नहीं है। यहाँ पर अगर b प्लस सी a बराबर 0 पुट करते हैं तो b प्लस सी 0 हो जा रहा है जो कि ये भी संभव नहीं है। तो आप इसमें 0 नहीं पुट कर सकते हैं, समझ गए। इसमें आप 0 पुट नहीं कर सकते हैं। तो क्या करिएगा, और अगर ये 1 पुट करते हैं, a बराबर 1 और b बराबर भी 1 पुट करते हैं और c बराबर -2 पुट करते हैं तो ये 2 और -2 0 हो जा रहा है। तो यानी कि a बराबर 1 हो गया और b बराबर 1 हो गया, पुट किए तो c बराबर स्वतः -2 हो जाएगा। तो ये इसमें फॉलो कर जाएगा क्योंकि a प्लस बी को जोड़िएगा तो 2 आ रहा है, 0 नहीं आ रहा है। b प्लस सी को भी जोड़ने पर 0 नहीं आ रहा है और a प्लस सी को भी जोड़ने पर 0 नहीं आ रहा है। तो यानी कि ये इसमें सटीक रूप से बैठ जाएगा। तो आप इस वैल्यू को इसमें पुट कर दीजिए। तो 1/a का वैल्यू कितना है, 1 और 1 है यानी कि a/2 हो जाएगा। b का वैल्यू 1 है और -2 है यानी कि ये -1 हो जाएगा। प्लस 1/a प्लस सी कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा। b प्लस a 2 हो जाएगा प्लस a प्लस सी कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा। और c प्लस b कितना हो जाएगा, c और प्लस b ये भी -1 हो जाएगा। तो ये -1/2 हो गया, ये भी -1/2 हो गया और ये +1 हो गया क्योंकि माइनस प्लस हो जाएगा। और -हाफ -1 हो जाएगा और +1 हो गया तो इस वैल्यू 0 आ गया। तो इस सवाल का आंसर हो गया 0। इसको आप दूसरा तरीका से भी बना सकते थे। दूसरा तरीका आपको सोचने में टाइम लगेगा लेकिन वैल्यू पुट करने में आपको इस तरह का क्वेश्चन दिमाग ज़्यादा लगाना नहीं है। आपको इस तरह का क्वेश्चन ज़्यादा जहाँ भी दिखे तो आपको सिर्फ वैल्यू पुट करके आसानी से कोई भी कितना भी लंबा चौड़ा दिया रहे तो आप उसको आसानी से बना सकते हैं। अगर इसको ट्रेडिशनली बनाया जाए तो क्या हो जाएगा, ये देखिए a प्लस बी है, b प्लस सी है, तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, a प्लस बी, b प्लस सी और c प्लस a, यही हो जाएगा एलसीएम। क्योंकि देखिए इसके अलावा कोई है इसमें, a प्लस बी ले लिए, b प्लस सी ले लिए, a प्लस सी ले लिए, इसके अलावा और कुछ नहीं है। a प्लस सी और c प्लस a एक ही होगा ना, तो ये तीनों एलसीएम हो गया। तो ऊपर में क्या बच रहा है, a प्लस बी और b प्लस सी हो गया, a प्लस बी, तो ऊपर में बचेगा c प्लस a और इसमें क्या बचेगा, a प्लस सी b प्लस a हो गया तो इसमें बच जाएगा b प्लस सी और इसमें क्या हो जाएगा, c प्लस a हो गया और c प्लस b हो गया, a प्लस b बच जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे होंगे आप, एक c है यहाँ पर, एक c यहाँ पर, 2c हो रहा है
2a हो रहा है, 2b हो रहा है जोड़ने पर, तो 2 कॉमन ले रहे हैं और a प्लस b प्लस c हो जाएगा, क्योंकि 2a हो रहा था, 2b हो रहा था, 2c हो रहा था। और डिवाइड में कुछ भी रहे क्योंकि a b c का वैल्यू हमको दिया हुआ है 0, तो डायरेक्ट यहाँ पर इस वैल्यू 0 हो जाएगा। आप यहाँ से भी बना सकते थे। इस पर और ढेर सारे क्वेश्चन हैं, तो आप प्रैक्टिस करिएगा, आपको खुद सॉल्व हो जाएगा सब। अगर नहीं बनता है तो आप कमेंट बॉक्स में आप हमें क्वेश्चन भेज सकते हैं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा।